दोस्तों तो हम आ चुके हैं अपनी बिजन की जगह जहाँ पर रैबिट और बिजन दोनों इकट्ठे हैं। तो दोस्तों ये देखिए मैंने ये लगाई थी वहाँ पर ये छड़ी थी। तो ये मादी जो कि रैबिट के हाउस में जाकर ना अपना घोंसला बना रही है। तो जो मैंने रैबिट के लिए ये रखा था तो उसमें ना इस बिजन ने अंडे दे दिए, ये देख सकते हैं आप, इसने 2 अंडे दे दिए, ये देखिए। तो इनके लिए ना मैंने एक अलहदा से इनका केज तैयार किया है दोस्तों। तो इनको उसी केज में छोड़ेंगे क्योंकि यहाँ पर रैबिट की जगह है और रैबिट की जगह ये उसके बीच में घुस जाते हैं और उनको भी यहाँ पर घर नहीं करने देते, वो ही डर कर इस जगह से भाग गए हैं। तो इनको मैंने शिफ्ट करना है 2-3 दिनों के बाद। तो आपने कमेंट में बताना है कौन सा कबूतर अच्छा है।